हेलो गाइस, मैं दीपेन ब्लॉग। ये देखो अंजीर दोबारा लग गया। अंजीर पूरा दबा के लगा हुआ है। इतना अंजीर लगा हुआ है, पक गया। अभी तोड़ने के टाइम हो गया हिमाचल में। ये धीरे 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 ये देखो लगा हुआ है एकदम। बहुत बढ़िया रगड़ लगा हुआ है। देखो पड़ा हुआ है एकदम। यहाँ क्या है, यही एक फ्रूट है। ड्राई ड्राई फ्रूट भर के बेचता है ये। हाँ हाँ, ये देखो ड्राई फ्रूट है। अभी ये पक गया, ये ड्राई बनाएगा ये।